यहाँ पे मैं 0.17 अपडेट खेल रहा हूँ और मैं इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ कि हम लोग कहाँ कहाँ पे हेलीकॉप्टर मिलेंगे। तो यहाँ पे फर्स्ट प्लेस है हम लोग के यहाँ पे स्पोर्ट पे हम लोग यहाँ उतर रहे हैं। फिर ये देखिए मेरे साथ क्या होता है मेरे साथ यहाँ पे। फिर यहाँ से और ये जो सेकंड प्लेस है हम लोग का वो है हम लोग का ये पायलट प्लाजा में एकदम बीच में होता है हेलीकॉप्टर। तो मैं जहाँ जहाँ पे उतर रहा तो जहाँ जहाँ मुझे हेलीकॉप्टर दिख रहे हैं हम वहाँ मैं उतर जा रहा हूँ। अब यहाँ से मैं निकल रहा हूँ उधर फैक्ट्री साइड और यहाँ पे जो है थर्ड प्लेस है हम लोग की फैक्ट्री पे यहाँ पे किनारे होता है हेलीकॉप्टर। यहाँ से हम लोग कुछ फनी करते हैं। यहाँ पे मैं मेरा टीममेट मर गया था तो मैं उसको जा रहा था कॉल करने। तो अब यहाँ पे आप लोग सुनिएगा वॉइस। हम बोल रहे कौन? हम बोल रहे कौन? अरे हम बोल रहे कौन? अरे हम बोल रहे। अब यहाँ पे फोर्थ प्लेस है जो है हम लोग का विस्टा। ये हम लोग फोर्थ प्लेस है विस्टा पे हम लोग विस्टा आ गए और यहाँ पे एकदम किनारे होता है हेलीकॉप्टर। हम लोग यहाँ पे फिफ्थ प्लेस हम लोग का स्टेडियम। यहाँ स्टेडियम पे उतरता नहीं क्योंकि यहाँ पे कोई हेलीकॉप्टर नहीं होता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा।